The teaching of Vedantu was amazing. One aspect where Vedantu teaching differed from a normal offline coaching was the attention teachers gave to our doubts. No matter how many times we asked a doubt, the teachers would patiently clear the doubt every single time. And they made learning a very fantastic experience for us. Hey guys, hello, how are you all? This is me, Arvind Sir, your Vedantu Master Teacher. I welcome you all guys yet again in this beautiful session that we're gonna take today on Principle of Mathematical Induction. Yes, it's a chapter of NCERT and it is very easy, right? And I have seen that a lot of students of mine, when they were giving their school exams, they were facing a lot of difficulties in this chapter. Okay, so we're gonna take one session in which we're gonna cover this entirely, and we're gonna be damn sure after this session that whenever such kind of a question will come to us, we are definitely gonna kill that, right? Yes. Thank you so much, Renu Vita, for your kind words. Sanju, Jasveen, Muskan, Rima, Fiza, Prakhar, a lot of guys, Sahil. Yes, it is easy, isn't it? Yes. So let's try to make all of the concepts clear in our mind. Okay? Yes. So, this chapter is such a we can't conduct quiz, right? So, in the last lectures, if you have followed my last lectures, guys, permutations and combinations, we have done 5 quizzes on that chapter. Hai na? Yes, because that was the chapter in which we can easily conduct quizzes, right? So, ye thoda chapter, it is a very kind of a theoretical chapter, hai na? And there is just one simple thing which applies in each and every question, right? So, we're gonna have a look at that, right? So, if you are facing any difficulties for your NCERT related things in this chapter, after this session, you won't be having any such difficulties, right? Like, share and subscribe. Don't forget to do this, because if you do that, it gives us a lot of positive energy to come up with even better for you all, right? And we are here so that we guys can take you ahead in your career goals and ambitions that you guys are having. So we are doing this much for you guys. Your sharing means a lot to us, because if we are sharing, that means we are caring, right? Yes. Okay, great. So let's look into the topic, guys. It is very easy, hai na? So in order to learn what do we mean by induction, the word induction, let's take a quick example that what do we mean by the word induction. Okay, yes. Let's say that a question comes to me that I want to find out the value of this particular thing till 11 terms. Okay, yes. So now the guys, if I give you such kind of an equation, you guys can see that if you add the 11 terms like this, first term is 1 by 2, second term is 1 by 6, third term is 1 by 12, fourth term is 1 by 20. So guys, fifth term will be what? The pattern which you can observe in writing all of these numbers. What will be the fifth term of this series, guys? Hai na? Thoda dimag kholte hain, kyunki there is some pattern involved in this. Yes. So somebody is saying that 1 by 24. 1 by 24, Harish, फिर से देखो बेटा. Thank you so much, Sanju, बेटा. Yeah. 1 by 2, फिर 4 add किया denominator में तो 6 आया. फिर 6 add किया denominator में तो 12 आया. फिर 8 add किया denominator में तो 20 आया. हाँ, तो denominator, yes, very good, Shakir, very good, Shakir. Very good, Harish, बेटा. 2 के बाद 4 add किया होगा denominator में, only in the denominator, then 6 would have come. 6 में, 6 add किया होगा तो 12 आया होगा, 12 में 8 add किया होगा तो 20 आया होगा, और उसी trend पे, yes, very good guys, very good, very good. So, अगर मैंने 10 add करूँगा तो 1 by 30 आएगा, फिर मुझे next term 12 add करना पड़ेगा, that means the next term will be 1 by 42, and so on, I'll write the terms. और अगर मैं कहूँ बच्चों, I want the sum of all of these, तो आप 11th term तक लिखोगे, और फिर उनको individually add कर दोगे, right? So this is the most basic funda which can apply, which you guys can apply if I give you a question like this. लेकिन, with the help of mathematical induction, guys, we don't need to do even this much, right? We can solve it very easily. Let's see how, है ना? तो कैसे चुटकियों में हम इसको solve करेंगे? उसको करने के लिए हम लोग सीखते हैं कि इसको induction के through कैसे solve करेंगे, right? So till so far, 1 by 30 is the fifth term we have written. Similarly, we will write sixth term. Similarly, seventh, eighth, ninth, tenth, है ना? और yes, one very important thing, Sanju बेटा, कि अब ये न तो AP है, न ये GP है ना? Yes.
ना ये एपी है, ना ये जीपी है, ना ये एचपी है, एचपी भी नहीं है, तो इसका सम कैसे निकालें? फॉर्मूला भी हमारे पास नहीं है, है ना? सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग कि फॉर्मूला भी हमारे पास नहीं है. नाउ व्हाट डू वी डू, लेट्स हैव अ लुक एट दिस. हम इंडक्शन का इस्तेमाल करेंगे, है ना? यस. सो गाइस, इफ आई एम हैविंग दिस पर्टिकुलर सीरीज हु सम आई नीड टू फाइंड आउट, ओके. सो द फर्स्ट टर्म आई, इफ आई टेक फर्स्ट टर्म इज 1/2. सो इफ आई आस्क यू व्हाट इज द सम टिल द फर्स्ट टर्म, यू गोना टेल मी सर 1/2 ओनली. या इफ आई टेल यू गाइस व्हाट इज द सम ऑफ दीज नंबर्स टिल द सेकेंड नंबर, टिल द सेकेंड नंबर यू गोना एड 1/2 प्लस 1/6 यू गोना डू, है ना? यस, 1/2 प्लस 1/6 यू गोना डू एंड व्हाट यू गेट इज नथिंग बट 4/6, दैट इज 2/3. सो द सम टिल द सेकेंड टर्म इज 2/3. ओके, इफ आई टेल यू गाइज व्हाट इज द सम टिल द थर्ड टर्म, टिल द थर्ड टर्म अगर मैं पूछूं क्या सम आ रहा है, तो आप इसी सम के अंदर यू विल एड 1/12. यस, है ना? इस 2/3 के अंदर ही आप 1/12 ऐड कर दोगे, तो यू गाइज विल बी हैविंग सम ऑफ ऑल दीज नंबर्स टिल द थर्ड वन, isn't it? Yes. So the guys are saying me 9/12 and you guys know that 9/12 ko hum aur kya likh sakte hain, 9/12 ko hum 3/4 bhi likh sakte hain. Yes, hai na? Very good. So guys, is there any pattern which you have followed? When I was writing the summation of the first term till the first term, the number was coming 1/2. जब मैं समेशन टिल द सेकेंड टर्म आई वॉज फाइंडिंग द फॉर्मूला, द नंबर वॉज कमिंग 2/3 एंड वेन आई फाउंड द सम टिल द थर्ड टर्म द समेशन इज कमिंग 3/4. तो क्या इस पैटर्न को आगे ले जा सकते हो? यस, हरीश सेड इट वेरी राइटली. हरीश कह रहे सर वेन द फर्स्ट टर्म इज देयर द सम इज 1/2. ओके, द नंबर इज 1/2, सम टिल द फर्स्ट टर्म, सम टिल द सेकेंड टर्म इज 2/3. यस, सो डिनोमिनेट न्यूमरेटर में 2 है क्योंकि सेकेंड टर्म का कर रहे हैं और उससे एक ज्यादा इज रिटन इन द न्यूमरेटर, सॉरी डिनोमिनेटर. इन द थर्ड टर्म, टिल द थर्ड टर्म इफ यू फाइंड द समेशन, 3 इज रिटन इन द न्यूमरेटर एंड 1 मोर इज एडेड टू द न्यूमरेटर, दैट इज 4 इज रिटन. सो इफ आई वॉन्ट टू गो टिल 11 टर्म्स, वॉट विल बी द न्यूमरेटर? The 11 has to be our numerator and 12 should be the denominator. Very good, Harish Bita. Very good. So, what is this? This pattern we induced mathematically. This is nothing but the induction, the observation of the patterns, isn't it? So, you guys can understand it, such kind of a thing, very easily. Vaibhav, first term hai, till first term, summation is coming 1/2. Till second term, summation is coming 2/3. Till third term, summation is coming 3/4. So till fourth term, as per the thing going on, summation kya aajayega? 4/5. Till fifth term, summation kya aajayega? 5/6. Till sixth term, summation kya aajayega? 6/7. And so on. Theek hai? Yes, this is nothing but induction. Isn't it easy? Vaibhav, easy hai? Sivansh? Sivansh, easy hai? Beta, easy hai? Sanju, easy hai? Ash King, Ram? Hai na? So this is the pattern, this is nothing but the induction, है ना? Yes, so quite easy thing, okay? Yes, तो अगर मैंने पूछा summation till 11 terms क्या आ जाएगा? If you take this pattern, the summation is gonna come 11/12, okay? Yes, so this is the pattern, this is nothing but the induction. Now, what is mathematical induction? Induction तो समझ में आ गया, that something is given to us and we are analyzing the pattern, okay? Yes. Now, what is mathematical induction? In order to learn mathematical induction, humne dominoes le liye. Hai na? Yes. Hai na? Because, yeah. Dominoes, kya hote hai? Vertical aise khade kar do. Aur agar maine kisi ek ko gira diya, guys. Agar maine is circle ke andar jo dominoes rakhe huye. Haan, kuch log keh rahe pizza. Pizza nahi, ye wale dominoes. Okay. Yes. To inko maine agar vertical hi rakh liya, to what will happen? क्या बोल सकता हूं मैं कि ये सारे कब गिरेंगे? When will all the dominoes will fall? हाँ, कब गिरेंगे? At least one domino should start falling, है ना? अगर एक गिरने लगा तो बाकी के सारे गिरने लगेंगे, है ना? लेकिन
हम ये कैसे पता करें कि सारे के सारे डोमिनोज गिर जाएंगे? ये कैसे पता करें? अगर हो सकता है कि बीच में एक डोमिनोज है जो कि ग्लूइड है, उसके ऊपर गम लगा हुआ है, वो नहीं गिरेगा, है ना? अगर वो नहीं गिरा तो उसके आगे वाला भी नहीं गिरेगा. इज इट क्लियर टू यू ऑल? अगर बीच में कोई डोमिनोज जिसपे गम लगा दिया और फिर उसको स्टिक कर दिया तो वो नहीं गिरेगा, और अगर वो नहीं गिर रहा है तो उसके आगे वाला भी वोंट फॉल, राइट? यस. सो वी नीड टू थिंग्स फॉर ऑल द डोमिनोज टू फॉल, है ना? यस. व्हाट आर दोज टू थिंग्स? एक तो लेट्स से कि मैंने किसी एक डोमिनोज को गिरा दिया, है ना? यस. तो पहला वाला गिरा दिया लेट्स से, और फिर मैंने क्या किया कि इनमें से मैंने कोई भी एक रैंडम ले लिया, है ना? कोई भी एक रैंडम डोमिनोज ले लिया. लेट्स से मैंने ये डोमिनोज ले लिया, ठीक है, ये वाला. और अगर ये फॉल कर रहा है और इसकी वजह से अगर आगे वाला भी फॉल कर रहा है तो वी कैन से दैट ऑल द डोमिनोज गोना फॉल, है ना? सो व्हाट आई एम डूइंग बेसिकली कि मैंने बोल दिया कि पहला वाला डोमिनोज फॉल कर रहा है, एंड आउट ऑफ ऑल द रिमेनिंग लेट से किसी को भी मैंने एक जनरल नाम दे दिया के. अगर के वाला डोमिनो भी फॉल कर रहा है तो उसके अगला वाला भी अगर मैंने प्रूव कर दिया कि वो भी फॉल करेगा, तो इस तरीके से अ सीक्वेंस विल फॉर्म कि अगर पहले वाला कर रहा है तो बाद वाला भी फॉल करेगा, एंड देन आई कैन प्रूव दैट ऑल ऑफ दीज डोमिनोज गोना फॉल. इज दिस थिंग क्लियर? है ना बेटा? प्रेरित अगर ग्लू होगा तो वो गिरेगा नहीं, ये बात सही है, है ना? तो मैथमेटिकल इंडक्शन में भी अगर मैंने एक डोमिनोज प्रूव कर दिया कि ये गिरने वाला है तो इसकी वजह से इसका अगला वाला डोमिनोज भी गिरेगा, ठीक है? तो ऐसे करके वो जनरलाइज्ड प्रूव हो जाएगा, है ना? यस. अगर संजू, व्हाट आई एम प्रूविंग इज इफ kth डोमिनो इज फॉलिंग तो के प्लस वन भी गिर रहा है कि नहीं गिर रहा है. अगर kth गिर गया और के प्लस वनथ भी गिर रहा है, उसका अगला भी गिर रहा है, तो आई विल हैव द आइडिया ऑन अ पैटर्न कि सारे गिरने वाले. इज दिस थिंग क्लियर? है ना? kth डोमिनो गिर गया है तो kth प्लस वन भी अगर गिर गया तो आई विल से कि ऑल ऑफ द डोमिनोज गोना फॉल. इज दिस थिंग क्लियर? दिस इज द मोस्ट फंडामेंटल कॉन्सेप्ट, और यही कॉन्सेप्ट पूरा मैथमेटिकल इंडक्शन चैप्टर के अंदर गिरने वाला है. तो व्हाट इज द कंडीशन आई एम टेकिंग गाइस? फर्स्ट डोमिनो गोना फॉल, और अगर इफ इज रिटन इफ kth डोमिनोज फॉल्स देन k प्लस वनथ विल ऑल्सो फॉल. ओके, यस, आई हैव टेकन द कंडीशन if kth is falling then the next two one will also be falling, है ना? हर्ष, क्वेश्चन करेंगे समझ में आ जाएगा बेटा, ठीक है? तो ये है फंडा which we gonna apply in the mathematics, ठीक है? Yes. तो principle of mathematics के अंदर हम क्या करेंगे? Let's say हमको एक expression दिया हुआ है p in terms of let's say an expression p in terms of n is given to us, ठीक है? So okay, yes. So what we gonna prove first, that when the first domino fall, that is when we put n equal to 1, the p of n is giving me true things, yani that is true. Pehle main isko prove karunga. Second, ki if I am considering that kth domino is falling, that is p of k is true, then if I have been able to prove that p of k plus 1 is also true, or I can say that k plus 1th domino is also falling, toh mera kaam ho jayega, and I'll be able to show that for all natural numbers n, p of n is true, right? So ek question karenge to usse zyada clear hoga. Lekin steps kya hain? These are the two steps. फर्स्ट डोमिनो फॉल करेगा, और kth डोमिनो अगर फॉल किया तो हमने अगर ये प्रूव कर दिया कि k प्लस वनथ डोमिनो इज ऑल्सो फॉलिंग, ठीक है? दिस इज द क्रक्स ऑफ द एंटायर चैप्टर. ओके, यस. तो दीज आर द स्टेप्स दैट वी हैव टू डू इन एवरी क्वेश्चन ऑफ द मैथमेटिकल इंडक्शन. हाँ बेटा, क्वेश्चन करवा रहा हूँ लेकिन पहले थ्योरी क्लियर कर लेते हैं ताकि कभी भी कोई डाउट नहीं आएगा, है ना? कभी भी कोई भी डाउट नहीं आएगा. अब जैसे मैंने डोमिनो का एग्जाम्पल दे दिया उससे, है ना? चलो, तो एक क्वेश्चन करते हैं ताकि हमको और क्लैरिटी हो जाए कि हमको क्वेश्चंस के अंदर करना क्या है, ठीक है? हाँ, एक क्वेश्चन कर लेते बेटा, ठीक है? चलो, क्वेश्चन नंबर वन इज दिस गिवन टू मी. सो
मुझे प्रूव करना है कि ये स्टेटमेंट हमेशा इक्वल है. तो सीक्वेंस ऑफ सीरीज में, सीक्वेंस एंड सीरीज चैप्टर में आप लोगों ने पढ़ा होगा द समेशन ऑफ द स्क्वायर्स ऑफ द नेचुरल नंबर फॉर्मूला, ये आता है ना. यस yes, तो डेफिनेटली दिस थिंग इज ट्रू. लेकिन द क्वेश्चन वॉन्ट्स मी टू से कि आप इसको मैथमेटिकल इंडक्शन के थ्रू ट्रू प्रूव करो. ठीक है. यस सो एवरीवन, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला इन द चैप्टर सीक्वेंस एंड सीरीज. ठीक है. तो हम इसको मैथमेटिकल इंडक्शन से प्रूव करते हैं कि ये फॉर्मूला सही है. ठीक है. व्हाट इज द फर्स्ट स्टेप? द फर्स्ट स्टेप इज दैट माय फर्स्ट डोमिनो शुड फॉल. सो आई एम गोना टेक दिस एक्सप्रेशन लेट्स से एज पी ऑफ एन. दिस इज अ एक्सप्रेशन रिटन इन टर्म्स ऑफ एन, नेचुरल नंबर. एन इज अ नेचुरल नंबर. सो आई एम गोना टेक this thing as p of n and I have to prove this thing. ठीक है. yes, तो p of n को मैंने ये वाला expression ले लिया which is written on my left hand side. ठीक है. yes, so this I am getting. so step one is what? put n equal to 1 into this thing. yes, step one is first domino should fall. so put n equal to 1. what is the value of p of 1? आपको p of 1 को का value क्या मिलेगा बच्चों? p of 1 का value क्या मिलेगा? P of 1 will be 1 square which will be nothing but 1 only, right? तो left hand side आपको इसका कितना मिल गया? 1 मिल गया. फिर right hand side में भी n equal to 1 डाल के देख लेते हैं. right hand side में भी n equal to 1 डाल के देख लेते हैं क्या आ रहा है. when you put in this expression n equal to 1, क्या मिल रहा है बच्चों आपको? 1 मिल रहा है क्या? अगर 1 मिल रहा है तो LHS और RHS equal हो जाएंगी और P of 1 अपना true हो जाएगा. ठीक है. यस, तो 2 इंटू 3 बाय 6 दैट इज 1 मिल रहा है, यानी कि LHS और RHS दोनों इक्वल हो जा रहे हैं व्हेन यू पुट n इक्वल टू 1. सो आई कैन से दैट P ऑफ 1 इज ट्रू. तो पहला डोमिनो अपना फॉल हो गया. इज इट क्लियर? सो अब हम क्या करेंगे? नाउ वी विल अज्यूम दैट kth डोमिनो इज फॉलिंग. ओके, सो वी गोना कैलकुलेट P ऑफ k लाइक दिस ओनली. Instead of n, I'll put n equal to k. Okay? Yes. तो n equal to k डालते हैं. तो guys, क्या मिल गया P of k अपने को? तो ये अपने को true है. ये अपन assume करेंगे that P of k is true. And we're gonna prove that P of k plus 1 is true or not. If it is true, our thing is proved. And if it is not true, our thing is not proved. है ना? Yes. तो P of k हमने assume कर लिया कि true है. kth domino is falling. है ना? Yes, so I am having the P of k as this. This is my P of k till k square summation is written of all the natural numbers. And on the right hand side, in place of n, I am going to put k. So I am going to get k into k plus 1 into 2k plus 1 upon 6. ठीक है? Yes, so this is my P of k. This thing is true given to me. Now, we have to prove what? We have to prove P of k plus 1. Yani k plus 1 at the domino is also falling. ठीक है. यस, वेरी नाइस. तो LHS लिखेंगे टिल k प्लस 1 का होल स्क्वायर लिखेंगे बिकॉज दिस टाइम टिल k प्लस 1 समेशन विल बी गोइंग ऑन बिकॉज इन k समेशन p ऑफ k में समेशन k तक जा रहा था. तो p ऑफ k प्लस 1 में समेशन k प्लस 1 तक जाएगा. है ना? यस. सो 1 स्क्वायर प्लस 2 स्क्वायर टिल k प्लस 1 स्क्वायर विल कम ऑन द लेफ्ट हैंड साइड. ओके. यस, इफ यू लुक एट दिस LHS गाइस, what is this LHS? This LHS is nothing but 1 square plus 2 square plus 3 square till k square, and then this extra k plus 1 ka whole square is coming. Is it right? Is it right? Hai na? Yes. Yes. Maine kya bola? Ash King beta, ki kth domino is falling. I'll assume that kth domino is falling. So I'll have to prove कि k प्लस 1th डोमिनोज विल ऑल्सो फॉल. दैट मीन्स आई हैव टू प्रूव दैट p ऑफ k प्लस 1 इज ऑल्सो ट्रू. तो इन प्लेस ऑफ n आई विल पुट वॉट? k प्लस 1 को पुट कर दूंगा. आई वॉज हैविंग सच काइंड ऑफ अ थिंग बेटा. भूल गए हो तुम पिछले पेज वाले पेज की क्या लेके चल रहे थे? तो जो लेके क्या चल रहे हैं अगर वही नहीं पता रहेगा बेटा तो क्या करेगा? This was the thing, है ना? Yes, इसमें मैंने n के जगह पे अगर k plus 1 put कर दिया बेटा, तो I'll be getting this thing,
टिल के स्क्वायर और एक और के प्लस वन का होल स्क्वायर आएगा. सही बात बेटा. सही बात. सो दिस समेशन इज ऑलरेडी गिवन टू अस एज पर आई हैव अज्यूम्ड दैट पी ऑफ के इज ट्रू. तो दिस समेशन इज ऑलरेडी गिवन टू मी. कितना दिया हुआ है? k इंटू के प्लस वन इंटू टू के प्लस वन अपॉन सिक्स. तो k इंटू के प्लस वन इंटू टू के प्लस वन अपॉन सिक्स इज दिस समेशन गिवन टू अस. प्लस k प्लस वन का होल स्क्वायर इज लेफ्ट. है ना बेटा, ये चीज आ गई. इज इट क्लियर? ये चीज आ गई. टिल k प्लस वन का लेफ्ट हैंड साइड का समेशन इज दिस थिंग कमिंग. है ना? यस. इफ आई वॉन्ट टू राइट डाउन राइट हैंड साइड, राइट हैंड साइड एट n इक्वल टू k प्लस वन, तो मुझे क्या करना है? मुझे इस एक्सप्रेशन के अंदर n के जगह पे k प्लस वन डाल देना है. और अगर ये वाली चीज लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड अगर इक्वल आ गई, दैट मीन्स वॉट एवर आई नीडेड टू प्रूव हैज बीन प्रूव्ड. इज दिस थिंग क्लियर? है ना? यस. तो दिस इज माई एजेंडा. वॉट आई हैव डन, Initially, I have put n equal to 1 in both LHS and RHS. So, if they are coming equal, then P of 1 was proved true. Then what I have done? I have assumed that P of K is true. That is, kth domino is falling. I have assumed. So, मैंने क्या किया? कि LHS और RHS में n के जगह पर k डाल दिया. That is true given to me. I have assumed. Now, I am calculating k plus 1th domino is falling or not. So what I have done, in place of n, I have put k plus 1. Okay, yes. So left hand side mein jab put kiya, to this expression plus k plus 1 whole square is also, will also come. Hai na? Yes. So till this thing, I have already assumed the summation pk, p of k. So that is what I have written till here. This summation is this one. As per the equation I have assumed, and this is k plus 1 ka whole square extra. Now this is my left hand side, and right hand side of the expression was this. So in this I have put n ke jage pe k plus 1. So if this RHS and this LHS, if they comes equal, I'll prove that this is true for, this equation is true for all natural numbers. ठीक है, बस यही क्वेश्चन. नहीं, k प्लस टू नहीं करना बेटा. हर्ष, अगर k कोई जनरल नंबर मैंने ले लिया, है ना, k मैंने कोई भी जनरल नंबर ले लिया, अगर kth फॉल कर गया तो k प्लस वनth भी फॉल करेगा. दिस इज आई हैव प्रूव्ड. अब k तो कोई जनरल नंबर है, k तो कोई जनरल नंबर है, उसको तो तू दुनिया का जो मर्जी नंबर दे दे वो हो जाएगा. है ना? तो सारे प्रूव हो गए बेटा उसी के अंदर. समझा फंडा? तो हमको k प्लस टू करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर k का वैल्यू 2 हो गया तो k प्लस 1 3 हो जाएगा, अगर k का वैल्यू 4 हो गया तो k प्लस 1 5 हो जाएगा, एंड सो ऑन. राइट? यस. सो दिस इज द मेजर कॉन्सेप्ट. है ना? तो LHS मैंने निकाला, तो माय LHS टिल दिस k स्क्वायर समेशन, टिल दिस k स्क्वायर समेशन, तो ये तो मैंने अज्यूम किया ही था कि k स्क्वायर तक का समेशन तो ये आएगा k इंटू के प्लस वन इंटू टू के प्लस वन बाई सिक्स. है ना? और ये लास्ट में k प्लस वन का होल स्क्वायर बच गया. सो दीज आर माई फर्स्ट k टर्म्स, आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू. है ना? तो बच्चों बताओ मुझे, वो इक्वल आ रहे हैं क्या? इक्वल आ रहे हैं क्या बताओ मुझे? RHS और LHS k प्लस वन पे इक्वल आ रहे हैं क्या n इक्वल टू k प्लस वन पे? अगर आ गए तो अपना प्रूव हो गया, और अगर नहीं आए तो अपना प्रूव नहीं हुआ. तो मेरे हिसाब से आ जाएंगे. है ना? अगर वो आ गए तो अपनी थ्योरम प्रूव हो गई, वो अपना जो फॉर्मूला था दैट इज राइट हैज बीन प्रूव्ड. और मेरे हिसाब से आ भी रहा है, क्योंकि लेफ्ट हैंड साइड ये आ रहा है. लेफ्ट हैंड साइड यू गाइज विल बी गेटिंग समथिंग लाइक दिस. और इसको अगर तुम रीअरेंज करोगे, हाँ, तो थोड़ा धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है ये. वेट अ मिनट. है ना? यस. तो लेफ्ट हैंड साइड इज कमिंग आउट टू बी दिस. यस, ये लेफ्ट हैंड साइड आ रहा है क्या बच्चों? ये लेफ्ट हैंड साइड आ रहा है. है ना? हाँ, ये लेफ्ट हैंड साइड आ रहा होगा. और अगर ये लेफ्ट हैंड साइड आ रहा है तो राइट हैंड साइड के लिए क्या करना है? वो n वाले फॉर्मूला में k प्लस वन रख दो एंड यू विल गेट दिस. ठीक है? हसमुख, बीच में सेशन अटेंड किया ना बेटा? हसमुख बेटा, बीच में सेशन अटेंड किया क्या? हाँ, ऋषि समझा ना बेटा? वेरी गुड, वेरी गुड. यस, है ना? हसमुख, बीच में सेशन अटेंड किया क्या बेटा?
बीच में किया तो फिर चीजें मिस कर देगा ना. हाँ देख, नेक्स्ट क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा. ठीक है, तो दिस इज प्रूव्ड लाइक दिस. तो बी नेक्स्ट क्वेश्चन में समझ में आ जाएगा. दिस इज माई राइट हैंड साइड व्हेन आई एम पुटिंग एन के जगह पे के प्लस वन. तो वो भी एग्जैक्टली अगर इक्वल आ गया तो इट्स प्रूव्ड कि मैथमेटिकल इंडक्शन है. ठीक है, यस, दैट पर्टिकुलर फॉर्मूला इज ट्रू. तो हेंस दिस इज प्रूव्ड सिंस एल एच एस इज कमिंग इक्वल टू आर एच एस. ओके बच्चों, यस तो आगे बढ़ते हैं, दूसरा प्रॉब्लम लेते हैं ताकि जो बीच में जुड़े हैं बच्चे उनको भी समझ में आ जाए. ठीक है, और बहुत ही ईजी चीज है बच्चों, बहुत ही लड्डू चीज है ना. यस बेटा, इंपॉर्टेंट तो इतना खास नहीं है, लेकिन अगर ये पैटर्न दिमाग में आ जाते हैं और एक आधा क्वेश्चन भी हमारा सॉल्व हो जाता है तो अच्छी बात है ना. अमेजिंग टेक्नोलॉजी, दिस इज वाई आई एम टेलिंग यू दिस कॉन्सेप्ट. ठीक है, हाँ ये थ्योरिटिकल ही चैप्टर है हिमांशु, दिस इज मेजरली थ्योरिटिकल ओनली, है ना. तो अब अपने को ये बोल रहा है कि यार तुम इसको प्रूव करो कि ये फॉर्मूला सही है, इसको प्रूव करो, है ना. तो प्रूव के क्वेश्चन ही बनते हैं मैथमेटिकल इंडक्शन के अंदर. ठीक है, पहली चीज. दूसरी चीज कि एक तो मैं चाहूं तो इसको सीक्वेंस एंड सीरीज में भी एक मैथड है by which I can show that this summation is going to come out to be like this. ठीक है, वो मैं sequence and series में पढ़ता हूँ कि इसका summation क्या आएगा, तो वो prove करके वो आ जाता है ये वाला, है ना. लेकिन mathematical induction में काम उल्टा होता है, वो हमको बोलता है कि ये सही है या नहीं है, इसको prove करो. ठीक है, तो वो कैसे करते हैं, देखो मैंने पहले भी बताया कि first domino should fall, तो you will put n equal to 1 in the left hand side एंड n इक्वल टू 1 इन द राइट हैंड साइड, है ना. क्या ये दोनों इक्वल आ रहे हैं? अगर दोनों इक्वल आ जाते हैं एट n इक्वल टू 1, दैट मीन्स p ऑफ 1 इज ट्रू, राइट. यस, दिस इज द फर्स्ट थिंग, है ना. यस, ओके. सूरज, थोड़ा शब्दों का लिहाज रखे तो ज्यादा बेटर है यार, है ना. यस, और दूसरी बात बेटा, सारी चीजें होंगी, ये बोर्ड का टॉपिक है, बहुत सारे बच्चों को डाउट आता है, हो सकता है तुम्हें नहीं आता हो, अच्छी बात है ना. लेकिन बहुत सारे लोगों को आता है. अब एज अ गुड ह्यूमन बींग ये अपना कर्तव्य बनता है ना यार, कि किसी को कोई टॉपिक नहीं आता तो उसे भी वो सीखने का मौका मिले, है ना. सो इफ यू हैव गुड फीलिंग्स टुवर्ड्स अदर्स एज वेल तो बहुत अच्छी बात है ना. यस, सो व्हाट वी गोना डू, स्टेप वन इज एन इक्वल टू 1, है ना. लेफ्ट हैंड साइड में भी डालेंगे और राइट हैंड में भी डालेंगे. तो लेफ्ट हैंड साइड कितना आ रहा है बच्चों, लेफ्ट हैंड साइड इज कमिंग आउट टू बी 1/3. इस तरफ अगर आप n इक्वल टू 1 डालोगे, यानी फर्स्ट टर्म का समेशन लेना है, तो वो डेफिनेटली आपको पता ही है 1/1 × 3, दैट इज 1/3. या इन द राइट हैंड साइड इफ यू विल पुट n इक्वल टू 1, सो अगेन यू गोना गेट 1/3, है ना. तो एल एच एस इक्वल टू आर एच एस इज कमिंग, दैट मीन्स n इक्वल टू 1 इज राइट. ओके, है ना. नेक्स्ट थिंग, अब मैं वॉट आई डू, आई विल अज्यूम कि जब मैं n इक्वल टू k डाल देता हूं on the left hand side as well as on the right hand side, so this is true, that means it is falling p of k, this is what p of k written, hai na, p of k likha hua hai. ab mujhe kya prove karna hai ki k plus 1 hai to domino is also falling, yani ke I'll have to prove ki p of k plus 1 bhi true hai. is it clear, hai na. to what I'll do, kya karunga main, n ke jagah pe k plus 1 nikalne ke liye n के जगह पे k प्लस 1 डाल दूंगा, राइट. यस, सो दिस इज वॉट आई डू. यस, एंड आई विल गेट वॉट, दीज आर द फर्स्ट k टर्म्स, एंड सिंस दिस टाइम आई एम गोना राइट k प्लस 1th टर्म, सो इन प्लेस ऑफ, यहां पे ये तो p ऑफ k है, यहां पे k के जगह पे n के जगह पे k लिखा था, तो अगर यहां n है तो n के जगह पे k प्लस 1 लिखूंगा, तो ट्वाइस इंटू k प्लस 1 हो गया, है ना. यस, माइनस 1, और यहां पे भी ट्वाइस ऑफ k प्लस 1 प्लस 1 हो जाएगा, है ना. यस, सो दिस इज माय लेफ्ट हैंड साइड व्हेन आई पुट एन इक्वल टू के प्लस 1, ठीक है. हाँ, दैट्स इट. यस, तो लेफ्ट हैंड साइड ये समेशन मेरे पास ऑलरेडी है, टिल द फर्स्ट के टर्म समेशन आई एम ऑलरेडी हैविंग के अपॉन 2k प्लस 1, सो आई विल पुट इट हियर, है ना. यस, इसको पुट करेंगे तो कितना आ जाएगा बच्चों. यस, और मुझे प्रूव क्या करना है कि ऑन द राइट हैंड साइड एक्सप्रेशन क्या था बच्चों, n अपॉन 2n प्लस 1, ये था क्या राइट हैंड साइड में. यस, ऑन द राइट हैंड साइड द थिंग वॉज n अपॉन 2n प्लस 1, ये था, है ना. तो व्हेन आई एम कैलकुलेटिंग पी ऑफ के प्लस 1, तो मैं n के पी ऑफ के प्लस 1, तो n के जगह पे क्या डाल दूंगा, k प्लस 1 डाल दूंगा. तो इसमें जब मैं n के जगह पे k प्लस 1 डालूंगा तो ये आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए. तो मुझे ये प्रूव करना है कि दिस इज माई लेफ्ट हैंड साइड
और ये मेरी राइट हैंड साइड है, अगर ये दोनों इक्वल आ गई तो दैट मीन्स आई हैव डन माई प्रूफ, ठीक है? यस yes. तो फर्स्ट के टर्म्स का समेशन मेरे पास ये है, तो मैं इसको यहां पे डाल लेता हूं, है ना? यस yes. तो k अपॉन 2k प्लस 1, ठीक है, प्लस ये जो थिंग बच गई इसको आई राइट, तो ये कितना है 1 अपॉन 2k प्लस 1 और ये है 1 अपॉन 2k प्लस 3, तो आई कैन राइट इट एज 2k प्लस 1 और ये 2k प्लस 3. तो अब मुझे करना क्या है, ये जो चीज है मेरी दिस इज माय लेफ्ट हैंड साइड एंड ये जो चीज है मेरी राइट हैंड साइड है, क्या ये दोनों इक्वल आ रही हैं बच्चों? क्या ये दोनों इक्वल आ रही हैं? देख के बताओ मेरे को क्या ये दोनों इक्वल आ रही हैं? और अगर ये दोनों इक्वल आ रही है दैट मीन्स आई हैव प्रूव्ड कि दिस इज माय लेफ्ट हैंड साइड ऑफ पी ऑफ के प्लस 1 और दिस इज माय राइट हैंड साइड ऑफ पी ऑफ के प्लस 1. अगर ये दोनों इक्वल आ गई तो हैंस प्रूव्ड. आदित्य ध्यान से करो, आएगी इक्वल. आदित्य यहां से 2k प्लस 1 बाहर ले लो, कॉमन ले लो, है ना? तो क्या आ जाएगा, देखो मैं लेफ्ट हैंड साइड तुम्हारे लिए कैलकुलेट कर देता हूं. लेफ्ट हैंड साइड कैलकुलेट कर देते हो, 2k प्लस 1 कॉमन ले लो बेटा, है ना? यस yes. तो अंदर क्या आ गया, के प्लस 1 बाय 2k प्लस 3, ये आ गया. अब इसमें एलसीएम ले लो इसमें एलसीएम ले लो. मेंटी होगा नेक्स्ट, हाँ करेंगे मेंटी करेंगे बेटा, है ना? मेंटी करेंगे नेक्स्ट टॉपिक में. नेक्स्ट टॉपिक वी गोना स्टार्ट प्रोबेबिलिटी, ठीक है? हाँ, हर क्वेश्चन में हर्ष यही करना होता है, पीएमआई के, है ना? हाँ, बहुत ही लड्डू है यार, इसीलिए तो मैंने तुमको एक सिंपल सा ट्रिक दिया. क्या दिया ट्रिक मैंने ट्रिक ये दिया कि पहले तो पहला डोमिनो फॉल होना चाहिए, यानी n इक्वल टू 1 डालो, RHS और LHS को इक्वल कर दो. अगर हो गया तो P ऑफ 1 इज ट्रू. सेकेंड, K P ऑफ K को ट्रू मान लो और P ऑफ K प्लस 1 का फॉर्मूला लेफ्ट हैंड साइड में और राइट हैंड साइड में इक्वल प्रूव कर दो. जिसने ये कर दिया उसका PMI कंप्लीट हो गया, ठीक है? यस yes. तो इफ यू गाइज कैलकुलेट द लेफ्ट हैंड साइड, तो लेफ्ट हैंड साइड आ रही है कि नहीं, है ना? कितनी आ रही है देख लेते हैं. तो दिस वॉज कमिंग और जब हमने इसका एलसीएम लेके किया तो ये कितना आ गया, यस वी आर गेटिंग दिस के प्लस 1 अपॉन 2 के प्लस 3 ओनली. और राइट हैंड साइड भी मेरा के प्लस 1 अपॉन 2 के प्लस 3 ही आया था व्हेन आई हैव पुट एन के जगह पे के प्लस 1 बच्चों, तो हैंस प्रूव्ड. बस यही है यार, मैथमेटिकल इंडक्शन बहुत ईजी चैप्टर है. अगर स्कूल में क्वेश्चन आ जाए तो छोड़ के नहीं आने का, किल करके आने का, ठीक है? हाँ चलो, बहुत अच्छा. एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, ये वाला. कोई मुझे इसका nth टर्म बता सकता है? इस सीरीज का कोई मुझे nth टर्म बता सकता है? फर्स्ट टर्म 3 है, सेकंड 7 है, थर्ड 11 है, फोर्थ क्या होगा, ऐसे करके कोई मुझे इसका nth टर्म बता सकता है बच्चों? इसका nth टर्म मुझे बता सकते हो? कोई बता सकता है? यहां पे तो सभी को इजीली ऑब्जर्व हो रहा होगा कि ये एक एपी है, ये तो एक एपी है, 3, 7, 11. हाँ, और एपी का nth टर्म कैसे लिखते हैं? फर्स्ट टर्म प्लस n माइनस 1 इंटू कॉमन डिफरेंस, और कॉमन डिफरेंस 4 है, है ना? हाँ, सो 3 प्लस n माइनस 1 टाइम्स 4, तो मेरे हिसाब से आ जाएगा 4n माइनस 1 आ जाएगा nth टर्म, है ना? nth टर्म 4n माइनस 1 आ गया कि नहीं आया? nth टर्म तो निकालना इजी है. हाँ देखो, आ गया उत्कर्ष का, आ गया. यस yes, तो यहां तो ये एपी थी, है ना? तो हमने, हाँ, 4n माइनस 1 आ गया, ठीक है? तो फर्स्ट स्टेप क्या, n इक्वल टू 1 डालो. दिस इज द जनरल टर्म फॉर दिस सीरीज, जनरल टर्म है. तो जब मैंने इसके अंदर n इक्वल टू 1 डाला तो लेफ्ट हैंड साइड में मुझे कितना मिला बच्चों? n 4n माइनस 1 के अंदर n इक्वल टू 1 डाला तो 3 मिला, और राइट हैंड साइड के अंदर भी अगर मैंने n इक्वल टू 1 डाला तो 3 मिला. दैट मीन्स एट n इक्वल टू 1 पी ऑफ 1 इज ट्रू. दैट मीन्स वॉट, पी ऑफ 1 इज ट्रू, ये पता चल गया, LHS और RHS इक्वल है. तो नेक्स्ट स्टेप क्या करते हैं, k डाल देते हैं यार. हाँ, तो नेक्स्ट स्टेप क्या करते थे, नेक्स्ट स्टेप करते थे पी ऑफ k इज ट्रू अज्यूम कर लेते थे. तो दिस इज आवर kth टर्म, तो उधर राइट हैंड साइड में भी k डाल देंगे तो आई विल बी गेटिंग k इंटू 2k प्लस 1 एज द राइट हैंड साइड. इसको मैंने अज्यूम कर लिया n के जगह पे k डाल के कि ये ट्रू है. अब मुझे क्या प्रूव करना है कि k के जगह पे k प्लस 1 अगर मैंने डाल दिया तो राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड दोनों इक्वल आएंगी. इफ आई हैव बीन एबल टू प्रूव दैट,
तो मेरा काम हो जाएगा। हाँ, तो लेफ्ट हैंड साइड भी निकालो k प्लस वन पे और राइट हैंड साइड भी निकालो k प्लस वन पे, अगर हो गया इक्वल तो प्रूव हो जाएगा बच्चों। ठीक है, पुलकित सर की क्लास बेटा पदम कल होगी, है ना। हाँ, आज आज सर की क्लास नहीं होती है, आज मेरी क्लास होती है ना, आज 11th क्लास का बैच होता है ना। यस, तो इफ़ यू कैलकुलेट द लेफ्ट हैंड साइड का सम, तो लेफ्ट हैंड साइड का सम और राइट हैंड साइड का सम हमको बस इक्वल प्रूव करवाना है, और अगर हमने ये कर दिया तो हाँ हमारा प्रूव हो जाएगा। हिमांशु कौन बोल रहा है? हर्ष। हर्ष, जेई में एज सच इसका डायरेक्टली क्वेश्चन आता नहीं है, लेकिन मैंने देखा है कि बोर्ड वाले बच्चे बहुत हिचकिचाते हैं इस चैप्टर के अंदर, तो मैंने कहा कि यार एक बारी तुम्हारे लिए ये वीडियो भी कर लेते हैं, ताकि अगर एग्जाम में कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो हम उसको 110% फोड़ के आए, है ना। यस, तो स्कूल में क्या होता है कि अच्छे नंबर आते हैं तो हमारा मोरल बूस्ट होता है कि यार यस वी कैन डू समथिंग, है ना। हाँ, तो दैट्स वाई मैंने ये टॉपिक लिया है, बस एक लेक्चर का टॉपिक है, ताकि आपका कॉन्फिडेंस जनरेट हो जाएगा इस चैप्टर में कि जब भी आपका स्कूल के अंदर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो यू गाइज बी एबल टू सॉल्व सच काइंड ऑफ क्वेश्चंस, है ना। तो मैंने लेफ्ट हैंड साइड पे k प्लस वन का सम लिखा, तो इनिशियली k टर्म्स का समेशन तो मेरे पास k वाले फॉर्मूले से ही आ गया, है ना। इनिशियल k टर्म्स का समेशन तो मेरे पास n इक्वल टू k डालने से ही आ गया, है ना। हाँ हिमांशु, तुम्हें इजी लगता है, वेरी गुड बेटा, है ना। तो इसको अपन डायरेक्टली पुट कर देते, है ना। तो वो डायरेक्टली पुट कर दिया कि इनिशियल k टर्म्स का तो समेशन k इंटू टू के प्लस वन है, और ये k प्लस वनथ टर्म जो एक्स्ट्रा टर्म आया है उसको यहाँ पे लिख लिया, तो लिख दिया, तो इसका सम कितना आ गया, इसको मैंने रीअरेंज किया तो ये आ गया k इंटू टू के प्लस वन प्लस फोर के प्लस थ्री, और राइट हैंड साइड भी, हाँ यस। तो अल्टीमेटली लेफ्ट हैंड साइड मेरे पास आ गया k प्लस वन इंटू टू के प्लस थ्री लेफ्ट हैंड साइड। नाउ जो n वाला फॉर्मूला था उसके अंदर राइट हैंड साइड में भी k प्लस वन डाल दो, अगर डाल दोगे तो ऐसा ही आ जाएगा, और अगर ऐसा ही आ गया यानी कि k प्लस वनथ डोमिनो इज ऑल्सो फॉलिंग, ये भी प्रूव हो गया, और अगर ये भी प्रूव हो गया तो फोड़ देंगे, ठीक है। अच्छा हिमांशु, वहाँ पे दिक्कत आ रही है तो उसकी प्रॉब्लम्स करनी पड़ेंगी, है ना। यस, अभी मैं कुछ और काम कर रहा हूँ तुम लोगों के लिए, ताकि हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अच्छी कर सके, है ना। सो वी आर वर्किंग ऑन दैट, इन वेरी फ्यू डेज वी विल मीट थ्रू ऑनलाइन पोर्टल, हाँ यहाँ पे मीट करेंगे हम, और हम उनको भी हाँ फोड़ देंगे, ठीक है। डू नॉट वरी, एवरीथिंग वी गाइज आर कवरिंग सो दैट कि जब तुम अपने एग्जाम में बैठोगे जेई के तो फोड़ दोगे, है ना। यस, तो ये क्वेश्चन एक बाइनोमियल में आता है, तुम लोगों को पता है कि ये क्वेश्चन बाइनोमियल में आता है। हाँ, बाइनोमियल में इसको कैसे करते हैं, जिन लोगों ने बाइनोमियल पढ़ लिया है उसको बता, उनको बता देता हूँ कि 2 की पावर 4n माइनस 1 दिस कैन बी री रिटर्न एज 2 to the power 4 की होल पावर n माइनस 1, ऐसा भी लिख सकते हैं, और 2 की पावर 4 को 16 लिख सकते हैं। तो इस पूरे क्वेश्चन को आई कैन राइट लाइक दिस एज वेल, और नहीं ये बाइनोमियल है, जिसने बाइनोमियल पढ़ा है उसको ही पता लगेगा। तो मैं तो अभी बस ये बता रहा हूँ कि अगर किसी को ये डिविजिबल होता है कि नहीं, बाइनोमियल से प्रूव करना होता तो कैसे करते, अगर बाइनोमियल से प्रूव करना होता तो ऐसे करते, फिर यहाँ पे बाइनोमियल एक्सपेंशन लगा देते और फिर हम प्रूव कर लेते। लेकिन यहाँ पे ये बोल रहा है कि मैथमेटिकल इंडक्शन से प्रूव करो, है ना। तो मैथमेटिकल इंडक्शन से कैसे प्रूव करेंगे बच्चों, सिंपल सा स्टेप है, कैसे करेंगे, n इक्वल टू वन डाल के देखा, n इक्वल टू वन डाल के देखा तो ये 15 डिवाइडेड बाय 15 हो रहा है कि नहीं हो रहा है, 15 से डिवाइड होता है, हाँ होता है, यानी कि ये ट्रू है फॉर p ऑफ वन इज ट्रू, ठीक है। यस yes, तो ये हो गया हमारा p ऑफ वन इज ट्रू, ठीक है। यस yes, तो स्टेप वन n इक्वल टू वन डाला, है ना। यस yes, तो वी आर गेटिंग 16 माइनस 1 दैट इज 15, तो 15 से डिवाइड हो जाता है तो प्रूव हो गया, राइट। अच्छा, अगर ये चीज 15 से डिविजिबल हो रही है तो दिस शुड बी अ मल्टीपल ऑफ 15 ओनली, 15 टाइम्स सम नेचुरल नंबर ही होना चाहिए भाई, अगर ये डिवाइड हो रही है 15 से तो, है ना। यस yes, तो हमने इसको पहले ऐसा अज्यूम कर लिया इक्वेशन में, है ना, जहां पे m कोई भी नेचुरल नंबर है। तो जब मैंने इसके अंदर n इक्वल टू वन डाला
तो क्या मुझे m का वैल्यू नेचुरल नंबर मिल रहा है? हाँ, m मुझे मिल रहा है इक्वल टू 1, और 1 नेचुरल नंबर होता है. दैट मीन्स माय फर्स्ट स्टेप इज क्लियर. ओके, यस. व्हाट इज द सेकंड स्टेप? आई विल अज्यूम के n इक्वल टू, जब मैं k डालता हूँ तो वो ट्रू होता है ना? तो pk को मैं सेकंड अज्यूम करता हूँ ट्रू. सो दिस इज व्हाट आई हैव डन, कि मैं इसको बोल दूंगा 15 इंटू ए, वेर ए इज सम नेचुरल नंबर. यानी कि जब मैंने एन के जगह पे के डाला तो ये अगर 15 का मल्टीपल आ गया, दैट मीन्स इट इज डिवाइडेड बाय 15, है ना? यस. तो अब क्या मुझे प्रूव करना है? अब मुझे प्रूव करना है पी ऑफ के प्लस 1, है ना? हाँ, तो मुझे पी ऑफ के प्लस 1 प्रूव करना है. तो पी ऑफ के प्लस 1 यानी कि के जगह पे अब मैं के प्लस 1 डाल दूंगा, तो ये भी मल्टीपल आना चाहिए 15 का. ये प्रूव करना है मुझे अल्टीमेटली, है ना? यस. तो यही मेरा एजेंडा था इस क्वेश्चन के अंदर. और इसको मैं कैसे प्रूव करूंगा? 2 की पावर 4k को मैं यहां से लिख सकता हूं 15a+1. तो यहां पे 2 की पावर 4k+1 को मैं क्या लिख सकता हूं बच्चों? 2 की पावर 4k+1 को आई कैन ऑल्सो राइट एज 2 की पावर 4k+4. यानी के इसको लिख सकता हूं 2 की पावर 4k इंटू 2 की पावर 4, ये लिख सकता हूं बेटा, है ना? बेस अगर सेम हो तो पावर्स ऐड हो जाती है ना? दिस इज व्हाट आई हैव डन. तो 2 की पावर 4k प्लस 1 को आई कैन ऑल्सो राइट लाइक दिस. ठीक है, तो यहां पे 2 की पावर 4k प्लस 1 को मैंने लिख दिया 2 की पावर 4. दिस 2 की पावर 4k प्लस 1 को मैंने क्या लिख दिया? 2 की पावर 4 इंटू 2 की पावर 4k. और 2 की पावर 4k वाला एक्सप्रेशन मुझे ऑलरेडी गिवन था पी ऑफ के बी ट्रू से, तो मैंने वो यहां पे पुट कर दिया. ठीक है, तो अगर ये वाली चीज भी 15 की मल्टीपल आ गई तो मेरा काम क्लियर हो जाएगा, है ना? यस. तो दैट इज व्हाट आई हैव डन. ठीक है, चलो तो देख लेते हैं कितना आ गया. ए इज अ नेचुरल नंबर. ठीक है, ए इज अ नेचुरल नंबर. और यहां पे कितना आ गया? 15 इंटू 16 ए. ये कितना आ रहा है पूरा सॉल्व करने पे? ये आ रहा है 15 इंटू 16 ए प्लस 1. अगर ए भी एक नेचुरल नंबर है बच्चों, तो 16 इंटू नेचुरल नंबर विल अगेन कम नेचुरल नंबर. और नेचुरल नंबर में अगर 1 ऐड भी कर देंगे तो भी वो नेचुरल नंबर ही आएगा. कहने का मतलब क्या? 16 ए प्लस 1 ये भी एक दूसरा नेचुरल नंबर होगा, तो मैंने उसको बी ले नाम दे दिया. तो दैट मीन्स वॉट, कि वो चीज़ भी मेरी 15 की मल्टीपल आ गई. और अगर वो चीज़ भी मेरी 15 की मल्टीपल आ गई तो इट हैज़ बीन प्रूव्ड कि 2 की पावर, जो भी मेरा एक्सप्रेशन था 2 की पावर 4n-1, दैट विल बी डिविजिबल बाय 4 एज डिविजिबल बाय 15 एज वेल. इज दिस थिंग क्लियर टू यू ऑल? सारे ईजी है? तो आगे से कभी भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए तो एग्जाम में, स्कूल एग्जाम में छोड़ना नहीं. जेई में ऐसी चीज नहीं पूछी जाएगी, क्योंकि जेई में ये हो सकता है कि जो अपने को लेफ्ट हैंड साइड दी थी तो वो राइट हैंड साइड क्या होगी अपने को वो पूछ सकता है. जेई में ऐसे तो बोलेगा नहीं कि प्रूव करो सही है कि नहीं है, है ना? तो वो मैथमेटिकल इंडक्शन यानी केवल स्कूल बोर्ड का. ठीक है, तो आगे से कभी भी मैथमेटिकल इंडक्शन से घबराने का नहीं. बहुत ही ईजी चीज़ है. पहला डोमिनो गिरना चाहिए, और अगर kth डोमिनो गिर गया, दैट मीन्स इफ इट इज ट्रू, तो अगला डोमिनो भी गिरना चाहिए. यानी कि पी ऑफ के प्लस 1 भी हमको ट्रू प्रूव करना है. दैट्स इट, दिस इज द थ्योरी. सो आई होप यू गाइज, हाँ, जिनका कॉन्फिडेंस नहीं था पहले इस चैप्टर में, उनका कॉन्फिडेंस बड़ा होगा, है ना? हाँ, ठीक है. तो इस चैप्टर से बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है. अगर एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो मैम या टीचर जो भी सर पढ़ा रहे हैं आपको, उनको कहना खुशी खुशी कि हाँ सर मैम हमें क्वेश्चन दो, वी गोना सॉल्व इट वेरी इजीली. ओके, राइट. सो दैट वॉज माई एजेंडा फॉर टुडे. इन द नेक्स्ट सेशन वी गोना स्टार्ट प्रोबेबिलिटी. डोंट फॉरगेट टू शेयर अमंग योर फ्रेंड्स. और वहाँ पे हम करेंगे मेंटी के ऊपर क्विज भी. ठीक है, हाँ, तो डेफिनेटली वी गोना डू वेरी गुड क्वेश्चंस. तो हम हाँ बिल्कुल रॉकिंग करने वाले हैं. और इन अ फ्यू डेज आई एम गोना ब्रिंग अ सीरीज इन विच आई एम गोना गिव यू ट्रिक्स एज वेल, कि जेई के एग्जाम में आपके कौन कौन से ट्रिक्स और हाँ टिप्स आपको हेल्प करेंगे. राइट, सो आई एम ऑल एक्साइटेड टू गिव यू गाइज सम फ्रूटफुल थिंग्स विच आई हैव ओवर द ईयर्स got with me, so that when you appear for your exam for JEE, you also kill it like a boss, है ना?
यस तो सारा करेंगे ठीक है बिल्कुल हाँ कार्ड प्रॉब्लम्स भी करेंगे अजय ठीक है यस यस बेटा सुधीर बिल्कुल बिल्कुल स्पेशल सीरीज होगी हाँ और बिल्कुल नई होगी बहुत मज़ा आएगा उसके अंदर ठीक है यस हरीश आई थिंक दिस चैप्टर इज डन विद दिस वन दीज थिंग्स ओनली इस पीडीएफ में और क्वेश्चंस हैं बेटा एक बारी उनको कर लेना ठीक है हाँ स्पेड तुम्हारा नाम क्या है स्पेड बेटा तुम्हारा हाँ हसमुख कॉम्प्लेक्स नंबर भी करेंगे ठीक है अच्छा खेड़कर मैं खतरनाक कैसे हो गया यार प्रणव ओके वेरी गुड गाइस सुपर्ब सो कीप सपोर्टिंग अस गाइस योर बिलीव इन अस डेफिनेटली मीन्स अ लॉट टू अस है ना एंड वी गाइस आर देयर बिकॉज यू ऑल आर एंड वी विल डू ईच एंड एवरीथिंग दैट वी कैन डू सो दैट यू गाइस रॉक विथ योर एग्जामिनेशंस राइट सो सी यू इन द नेक्स्ट सेशन गाइस टिल देन शुक्रिया शब्बा खैर शुभरात्रि डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब यस एंड बी देयर ऑन द प्रोबेबिलिटी लेक्चर वी गोना टेक अ क्विज ऑन Saturday. Okay. Thank you so much, guys. Bye-bye.